तो आज ऐसा हुआ कि सुबह सुबह पूरा आंधी और बारिश हुई। वैसे ये सब तो अच्छा हुआ, बट इसी कारण पूरा दिन लाइट नहीं रहेगा ऐसा कोई सोची ना होगी। खैर आज हम कॉलेज जाना भी कैंसिल कर देते हैं क्योंकि लाइट के कारण टंकी में पानी भी नहीं है। तो फिर क्या हम स्टडी करने लग जाते हैं और बारिश खत्म होने के बाद अपना BMW का पंचर बनवाने चले जाते हैं। फिर अप्रोक्स 2 बजे के बाद लाइट आना स्टार्ट हुआ, पर कंटिन्यूअस नहीं रह पा रहा था। खैर जैसे तैसे हम नहा लेते हैं, पर मोबाइल चार्ज नहीं होता है। तो क्या हम एक छोटा सा इन्वर्टर रखे हुए हैं जो डायरेक्ट सोलर से चलता है और उसी से मोबाइल चार्ज करके फिर से स्टडी करने लग जाते हैं। और शाम के समय थोड़ा बच्चा पार्टी लोग के साथ बॉल कैचिंग खेलते हैं। तो आज का वीडियो यहीं पर करते हैं खत्म। और वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाय।